देखिए कस्टमर है, इनसे बाइट लेते हैं। 1 घंटा से मटन खाने के लिए बैठे हुए हैं। हाँ चाचा, कितना देर से आप मटन खाने के लिए बैठे हुए हैं? हम 1 घंटा से बैठे हुए हैं। चादरा ओढ़ के ठंडा में मटन खाने के लिए आ चुके हैं। अच्छा स्वाद बनता है ना? ओ, अच्छा स्वाद बनता है। कब से आ रहे हैं इनके यहाँ? 15 दिन से। 15 दिन से आ रहा है। क्वालिटी बहुत अच्छा रहता है बहुत इनके। बेहतरीन, ये इलाका का सुनने में आ रहा है फेमस है, बहुत सुंदर। बहुत सुंदर। मटन बना नहीं है, उससे पहले बनने से पहले आ गया खाने के लिए। टेस्टी बहुत अच्छा रहता है। हाँ, 1 घंटा से तो बैठे हुए हैं। बैठे हुए हैं, खाइए के जाइएगा। बस अब 10-15 मिनट में तैयार हो जाएगा। खाना खा लेंगे, पैसा देंगे, चले जाएंगे। चलिए ठीक है, थैंक यू। दोस्तों, न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। आ चुके हैं डभई पेट्रोल पंप के उत्तर डी भाग पातेपुर वैशाली में, वैशाली हांडी मटन हाउस में। इनके यहाँ फेमस, इस इलाका का फेमस मटन है। चलते हैं, इनका पूरा रेसिपी आपको बताते हैं। प्योर सरसों का तेल चला गया। कितना भैया डाले हैं इसमें? आधा केजी। कितना मटन आज बनाने जा रहे हैं? 5 केजी मटन में आधा केजी वो प्योर स्कूटर का तेल है क्या? कच्ची दानी स्कूटर का पूरा ओरिजिनल है। और प्योर ओरिजिनल का तेल चला गया, देख सकते हैं। इसमें आधा लीटर। अब इसमें क्या जाएगा भैया? इसमें डालेंगे अब तेजपत्ता, जीरा, गरम मसाला कि फोरन में डालिएगा? फोरन। देखिए फोरन जा रहा है इसमें, देख सकते हैं। इनका वैशाली हांडी मटन हाउस है, जो ये स्थान डभई चौक पेट्रोल पंप के उत्तरी भाग पातेपुर वैशाली में पड़ता है। अब इसमें देखिए, इनका सिस्टम देख सकते हैं। खाने का व्यवस्था कितना अच्छा है, पूरा चीज़ कुर्सी टेबल पर। अब इसमें जाएगा फोरन। क्या डाल है इसमें? गरम मसाला, दालचीनी। सुने आप हांडी मटन भी बनाते हैं? हाँ, हांडी मटन भी बनता है। इलाका का फेमस होटल है क्या? हाँ, फेमस तो जरूर है। हाँ। अब इसमें चला गया क्या? इलायची, दालचीनी, गरम मसाला। इलायची, गरम मसाला। कब से आप काम करते हैं? काम तो ये लगभग 5-6 साल से करते हैं। 5-6 साल से करते थे। अब इसमें क्या जाएगा? तेजपत्ता जाएगा। तेजपत्ता जाएगा, देख सकते हैं। इसमें तेजपत्ता चला गया, तेजपत्ता चला गया। उसके बाद अब क्या जाएगा इसमें? मिर्ची जाएगा। मिर्ची जाएगा, मिर्ची स्वादिष्ट जाएगा। देखिए पूरा एकदम। अब इसमें जाएगा जीरा। कितना डाला है इसमें? 25 ग्राम। 25 ग्राम जीरा चला गया इसमें, देख सकते हैं। प्याज कितना काटते हैं? प्याज 5 केजी। 5 केजी में 5 केजी मटन? 5 केजी मटन में। बहुत जगह तक कम डालता है प्याज। नहीं तो प्याज कम डालेंगे तो तरी कैसे बनेगा? तरी नहीं बनेगा। ये प्याज चला गया। कितना गया है भैया इसमें? 5 केजी गया। 5 केजी मटन में 5 किलो प्याज पूरा देते हैं। पुरकस से प्याज देते हैं। से नहीं देंगे तो रस में कम जाएगा। पुरकस से नहीं दीजिएगा तो रस ग्रेवी कम जाएगा। देख सकते हैं पूरा प्याज चला गया है इसमें। बहुत सा दुकान में कम प्याज डालता है, पूरा डालते हैं। पूरा डालते हैं इसलिए प्लेट पे ज़्यादा होता है। प्लेट पर ज़्यादा होता है। तो क्या आपका ये रेशियो क्या है? एक प्लेट में कितना पीस डालते हैं? क्या देता है? एक प्लेट में 4 पीस। हाँ। हांडी मटन 240 रुपया। हाँ। ये कढ़ाई मटन 160 रुपया प्लेट। 160 रुपया प्लेट में क्या आता है? 4 पीस मटन खाली। 4 पीस मटन और चावल अलग से? चावल अलग से। हाँ। 30 रुपया प्लेट चावल। 30 रुपये प्लेट चावल। भर पेट का व्यवस्था नहीं है? भर पेट पर का भी है। हाँ। 150 रुपया। हाँ। हांडी मटन 2 पीस, चावल रोटी भर पेट। ये वाला 100 रुपया। हाँ। और 2 पीस मटन। हाँ। चावल रोटी भर पेट। देख सकते हैं। इसमें मीठ जा रहा है क्या? मीठ जा रहा है। देखिए 5 किलो मीठ जा रहा है 5 किलो। हांडी मटन के लिए अलग से चला गया है। हांडी मटन के लिए इसमें अलग से चला गया है। अब इसमें अब कितना देर भुजिएगा इस मटन? 30 मिनट अभी भुजाएगा। 30 मिनट के बाद ही मसाला डालिए। 20 मिनट के बाद ही मसाला डालिए। इसमें लहसुन का भी पोट देख रहे हैं ऊपर से डालते हैं। कस्टमर का डिमांड होता है क्या? डिमांड होता है ना।
देख सकते हैं मिर्च चला गया इसमें 5 किलो। इसमें क्या जा रहा है भैया? लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट चला गया। देख सकते हैं लहसुन अदरक का पेस्ट चला गया। उसके बाद क्या जाएगा भैया? मिर्ची जाएगा। हल्दी जाएगा, अदरक, तो मिर्ची जाएगा इसमें। कितना जाएगा मिर्ची इसमें भैया? 50 ग्राम मिर्ची जा रहा है इस पर। देख सकते हैं 50 ग्राम मिर्ची चला गया। इसके बाद हल्दी जा रहा है। हल्दी पाउडर जा रहा है 50 ग्राम। कितना जा रहा है? 50 ग्राम 25 ग्राम 25 से 30 ग्राम। धनिया पाउडर जा रहा है। देख सकते हैं इसमें धनिया पाउडर 50 ग्राम धनिया पाउडर चला गया। 50 ग्राम धनिया पाउडर। उसके बाद क्या जाएगा भैया? जीरा पाउडर और मरीच पाउडर। जीरा पिसा हुआ ही आता है क्या? अपना से पिसवाते हैं ना? सब चीज़ अपना से पिसवाते हैं। अब इसमें क्या जाएगा? गरम मसाला। सब जगह तो ऊपर से डालता है, इसी में आप डाल देते हैं। देख सकते हैं गरम मसाला चला गया इसमें। अपना वाला पिसाया हुआ है। अपना हुआ पिसाया नेशनल मसाला डाल रहा है क्या? देखिए गरम मसाला चला। अब इसमें क्या जाएगा? मरीच अलग से भी मरीच पाउडर डालते हैं इसमें। देखिए मरीच पाउडर चला गया इसमें। अब इसमें और कुछ जाएगा? भुजा जाएगा उसके बाद डालिएगा। गरम मसाला देखिए ये सब अपना बनाया हुआ है मसाला। चलिए ठीक। देखते हैं कितना अच्छा रोगन खिल के आ रहा है। लगातार भैया भूज रहे हैं। देख सकते हैं मुरट्ठा मान के मटन बना रहे हैं। देख सकते हैं इधर चावल चढ़ा हुआ है। मटन बनने में कितना देर है भैया? अब बच गया इसमें 15 मिनट में मटन तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हैं पूरा ग्रेवी एकदम गबक रहा है भैया। मटन कितना बिजोर बनाते हैं मटन। कहाँ से सीखे थे भैया? सीखे हैं गाँव में सीखे थे। कितना दिन से आप काम कर रहे हैं? 5 साल 6 साल से काम कर रहे थे। पहले हलवाई के काम करते थे क्या? होटलें चलाते थे? अपना होटल चलाते थे? कहाँ चलाते थे अपना होटल? डभैट में चलाते थे। उसके बाद अपना होटल बंद करके इनके यहाँ काम कर रहे हैं। कितना दिन से इनके यहाँ काम कर रहे हैं? 20-22 दिन हो गया। 20-22 दिन। कितना दिन से इनके यहाँ ये होटल खुला है? 13 तारीख का ओपनिंग हुआ। और 13 तारीख के बाद एरिया में फेमस हो गया है मटन के लिए क्या? हंडी मटन के लिए, स्टू मटन के लिए। अब कस्टमर के सब के लिए जा रहा है। अब कितना पूरा तैयार हो चुका है? रेडी हो चुका है। अब चलते हैं टेस्ट करके आपको बताते हैं कि कैसा इनका मटन बना। देख सकते हैं 100 रुपया में 2 पीस मटन अच्छा हुआ। कितना बेहतरीन रोगन है। खा के टेस्ट करके आपको बताते हैं। बताइएगा तब तो। बहुत ही अच्छा लग रहा है। क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। सीधा भी अच्छा है। देखिए कैसे टूट रहा है एकदम मटन। एकदम क्वालिटी ही बहुत बेस्ट है।